सो गाइज रात के लिटरली 2:50 हो रहे हैं और मुझे दिखी एक कमाल की डील। तकरीबन 3 बजने जा रहे हैं और ये है रेड ड्रैगन की तरफ से आने वाला K617 मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि फुल RGB कीबोर्ड है और इसमें आपको काफ़ी कलर कॉम्बिनेशन अच्छे मिल जाते हैं और इसके रिव्यू वगैरह भी काफ़ी अच्छे हैं। और इसका प्राइस लिटरली नॉर्मल डेज़ में 2700 से 2500 रुपये के बीच में होता है और आज ये मिल रहा है हमें 1190 रुपये का। अगर आप भी इसे परचेज़ करना चाहते हो तो इसका बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कमेंट में इसका लिंक दे दूंगा। अगर लिंक वर्क नहीं करता है तो आप मेरे चैनल पे जाके फर्स्ट वीडियो पे इसका लिंक देख सकते हैं या आप मुझे कमेंट कर देना, मैं इसका लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगा। तो लिटरली यार कमाल की डील है, आप इसे जाके ज़रूर परचेज़ करना, कभी नहीं मिलेगा इस प्राइस पर।